अंकल घर पे होंगे? देखो ना अंकल, मेरे लकड़ी खराब हो गए हैं, आप इसे सही कर दो ना। अरे बिल्ली देखो, ये लकड़ी अंदर से खराब हो गए हैं। अब ये ठीक नहीं हो सकता है। तुम अब दूसरा लकड़ी ले लो, इसी में भलाई है। अब मैं कैसे सब्जी काटूंगी? मेरे पास तो पैसे भी नहीं है। अरे बेटी, क्या तुम्हें ऐसी ही लकड़ी चाहिए ना? हाँ अंकल। रुको, मैं अभी लाती हूँ। दोस्तों, उस बच्ची की इस दुनिया में कोई भी नहीं है। ये अपने घर का सारा काम दूसरों के घरों में बर्तन मांज कर करती है, इसीलिए मैं इसे फ्री में लकड़ी बनाकर दूंगा। अब मेरा लकड़ी बनकर तैयार है, मैं चलकर इसे उस बच्ची को दे देता हूँ। इस अंकल के लिए लाइक सब्सक्राइब कर दो दोस्तों।